Hello students, welcome to VLearn, Virtual Learning Network. Subject is Advanced Computer Network and Security. In this session number 3, which is Evaluation of Application Server. Next is topics to be covered. Here are some topics like Development over time, Client Web Server, Application Server Database and Limitations of Application Server. Now let's start with Development over time. First is web server. Web server is basically a software that provides HTML document to any client that makes the appropriate HTTP requests. Web server एक तरीके का software है जो provide करता है आपको HTML document किसी भी client को ताकि वो HTTP की request को fulfill कर पाए. Next one is web browser. This is a client software that actually downloads an HTML document from a web server and displays the content graphically. वेब ब्राउजर हमारा क्लाइंट सॉफ्टवेयर होता है जो आपके डाउनलोड करता है HTML डॉक्यूमेंट्स को किसी भी वेब सर्वर से और डिस्प्ले करता है उसके कंटेंट्स को ग्राफिकली. फॉर एग्जांपल Mozilla Firefox इज योर वेब सर्वर. नेक्स्ट इज कॉमन गेटवे इंटरफेस CGI. CGI इज एक्चुअली अ स्पेसिफिकेशन विच टॉक्स अबाउट हाउ अ वेब सर्वर हैज टू क्रिएट प्रोसेसेस एंड पास द डेटा टू दिस एक्सटर्नल प्रोसेसेस एंड टेक्स द डेटा फ्रॉम एक्सटर्नल प्रोसेसेस. CGI एक तरीके का स्पेसिफिकेशन है जो आपके वेब सर्वर को बताता है कि उसे किस तरीके से प्रोसेसेस को क्रिएट करना है और पास करना है. नेक्स्ट इज JavaScript. It is a server-side JavaScript which can be used for dynamic pages. Next, application server. Finally, the application server gave a sophisticated services for business logic processing on server-side. Application server आपको एक sophisticated service provide करता है किसी भी business logic के लिए. Next is web server. Web server respond करता है आपकी client request को किसी भी providing resources के लिए. Secondly, it is a uniform resource identifier. Web server and client communicates with platform independent hypertext transfer protocol. As we know, web server or client communication जो होता है वो platform independent hypertext transfer protocol के through communicate करता है. What is web server? It is a program that understands the HTTP protocol and generates appropriate responses. वेब सर्वर एक तरीके का प्रोग्राम है जो आपकी HTTP प्रोटोकॉल को अंडरस्टैंड करता है और उसकी रिस्पॉन्सेज को जनरेट करता है. लाइक क्लाइंट कनेक्ट टू द मशीन. पहले क्लाइंट हमारी मशीन से कनेक्ट करता है. क्लाइंट सेंड द रिक्वेस्ट. क्लाइंट हमारा रिक्वेस्ट को सेंड करता है. सर्वर रीड्स रिक्वेस्ट, जनरेट्स एंड रिस्पॉन्स. सर्वर जो होता है हमारी रिक्वेस्ट को रीड करता है, जनरेट करता है और उसके अकॉर्डिंग रिस्पॉन्स करता है. क्लाइंट इंटरप्रेट्स रिस्पॉन्स अप्रोप्रिएटली. क्लाइंट इंटरप्रेट करता है और रिस्पॉन्स करता है अप्रोप्रिएटली. नेक्स्ट इज अ सिंप्लीफाइड वेब सर्वर. व्हाट इज अ सिंप्लीफाइड वेब सर्वर? अ क्लाइंट आस्क फॉर अ फाइल. सर्वर finds appropriate file. Server sends back a response header followed by the requested file's data and server closes connection. Client पहले हमारी किसी भी file के लिए request करता है, then server find करता है किसी भी appropriate file को जो client ने request करी है, then server उसको response देता है कि आपकी वो requested file है या नहीं और end में server आपके connection को close कर देता है. Next one is What does connect mean? Connect का मतलब क्या है? For all practical purposes, it looks like there is data available via a file descriptor. Like stream of bytes can be created like any other file descriptor. Not a file like stdio, stderr must use read and write system calls. Next is application server. Application server is a kind of software engine that will deliver various applications to another device. Application server आपका एक तरीके का software engine है जो आपकी various applications को deliver करता है किसी भी another device पे. It is a kind of computer found in an office or university network that allows everyone in the network to run software of the same machine. An application server is a software framework that provides an environment in which applications can run no matter what the applications are or what they do.
ये एक तरीके का हमारा कंप्यूटर होता है जो हम अपने ऑफिसेज या अपने यूनिवर्सिटी नेटवर्क पे अलाउ करते हैं ताकि कोई भी इस नेटवर्क के थ्रू अपने सॉफ्टवेयर को रन कर पाए किसी भी सेम मशीन पे। नेक्स्ट एप्लीकेशन सर्वर आपका एक सॉफ्टवेयर फ्रेमवर्क होता है जो प्रोवाइड करता है आपको एनवायरनमेंट जिस पर आपकी एप्लीकेशंस रन होती हैं, और ये मैटर नहीं करता कि वो एप्लीकेशंस क्या हैं और कैसे वर्क कर रही। नेक्स्ट एन एप्लीकेशन सर्वर एक्सपोजेस बिजनेस लॉजिक टू क्लाइंट एप्लीकेशंस थ्रू वेरियस प्रोटोकॉल पॉसिबली इंक्लूडिंग HTTP। An application server provides access to business logic for use by client application programs. The application programs can use this logic just as it would call a method on an object or a function in the procedural world. Application server exports करता है आपके business logic को किसी भी client application के लिए through various protocols, especially HTTP. An application server provides access provide करता है आपके business logic को ताकि कोई भी client application उसको use कर पाए। Application server आपका use करता है इस logic को ताकि वो इस method को call करे किसी भी object के लिए। Next, the information traveling back and forth between an application server and its client is not restricted to simple display markup. Instead, the information is a business logic since the logic takes the form of data and method calls and not static HTML. The client can employ the exposed business logic however it wants. इंफॉर्मेशन ट्रैवलिंग आपका बैक एंड फोर्थ करता है बिटवीन द एप्लीकेशन सर्वर एंड योर क्लाइंट। सेकेंड, जो इंफॉर्मेशन होती है हमारी प्रोग्रामिंग लॉजिक होती है। इन मोस्ट केसेस द सर्वर एक्सपोजेस दिस बिजनेस लॉजिक थ्रू अ कंपोनेंट API सच एज द EJB कंपोनेंट मॉडल फाउंड ऑन जावा 2 प्लेटफॉर्म एंटरप्राइज एडिशन J2EE एप्लीकेशन सर्वर। जो हमारे सर्वर होते हैं एक्सपोज करते हैं हमारे बिजनेस लॉजिक को थ्रू जो हमारे कंपोनेंट APIs होते हैं जैसे कि EJB कंपोनेंट मॉडल जिसमें हमारा जावा 2 प्लेटफॉर्म एंटरप्राइज एडिशन J2EE एप्लीकेशन सर्वर आते हैं। नेक्स्ट, मोरओवर द एप्लीकेशन सर्वर मैनेजेस इट्स ओन रिसोर्सेस सच गेट कीपिंग ड्यूटीज इंक्लूड सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन प्रोसेसिंग रिसोर्स पूलिंग एंड मैसेजिंग। आपका एप्लीकेशन सर्वर जो है मैनेज करता है आपकी रिसोर्सेज को जैसे गेट कीपिंग ड्यूटीज हो गई इंक्लूडिंग अवर सिक्योरिटी ट्रांजेक्शन प्रोसेसिंग हो गया या रिसोर्स पूलिंग हो गया और जैसे मैसेजिंग। लाइक अ वेब सर्वर एन एप्लीकेशन सर्वर में ऑल्सो एम्प्लॉय वेरियस स्केलेबिलिटी एंड फॉल्ट टॉलरेंट टेक्निक्स। वेब सर्वर की तरह ही एप्लीकेशन सर्वर भी हमारी स्केलेबिलिटी प्रोवाइड करता है और फॉल्ट टॉलरेंस टेक्निक्स को मैनेज करता है। नेक्स्ट, व्हाट इज डेटाबेस? अ डेटाबेस इज एनी ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन ऑफ डेटा। सम एग्जांपल ऑफ डेटाबेसेस यू मे एनकाउंटर इन योर डेली लाइफ आर अ टेलीफोन बुक TV गाइड एयरलाइन रिजर्वेशन सिस्टम मोटर व्हीकल रजिस्ट्रेशन रिकॉर्ड्स पेपर्स इन योर फिलिंग कैबिनेट फाइल्स ऑन योर कंप्यूटर हार्ड ड्राइव। डेटाबेस आपकी किसी भी इट इज़ अ काइंड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कलेक्शन ऑफ डेटा। ये कुछ सब एग्जाम्पल्स है जो हम अपनी डेली लाइफ में यूज करते हैं जैसे हमारे टेलीफोन बुक TV गाइड एयरलाइन रिजर्वेशन सिस्टम एंड ऑल। डेटा वर्सेज इंफॉर्मेशन, वॉट इज डिफरेंस? वॉट इज डेटा? एज वी नो डेटा कैन बी डिफाइंड इन मैनी वेज। Information sciences define data as unprocessed information. Like we know कि जो data है हम उसे कई तरीके से manage कर सकते हैं लेकिन हम information science में उसको एक unprocessed information की तरह ही follow करते हैं। Next, what is information? Information is data that have been organized and communicated in a coherent and meaningful manner. Information हमारा एक तरीके का data ही होता है जो organized होता है और जो communicate करता है एक coherent और meaningful manner की तरह। Data is converted into information and information is converted into knowledge. पहले जो हमारा data होता है हम उसको information में convert करते हैं and as we know that information जो होती है उसके according हम उसको अपने knowledge में convert कर पाते हैं। Knowledge, information evaluated and organized so that it can be used purposefully. What do we need?
Why do we need a database? Keep records of our clients, staff, volunteers. As we know, database is very necessary in our day-to-day life. So why we need it? हमें database की ज़रूरत पड़ती ही क्यों है? ताकि हम अपने records को maintain कर पाएं, जैसे अपने clients के records को, staff के records को या volunteers के records को. To keep a record of activities and interventions. हम क्या चाहते हैं कि हम अपने जितने भी records हैं, अपनी activities को keep कर पाएं और उनकी interventions को. Keep sales record, develop reports, perform research and longitudinal tracking. हम इसके थ्रू अपनी सेल्स रिकॉर्ड और डेवलप अपने रिकॉर्ड्स को डेवलप कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं हम रिसर्च को. नेक्स्ट, व्हाई डू वी नीड अ डेटाबेस. नेक्स्ट, द अल्टीमेट पर्पस ऑफ डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम इज टू ट्रांसफर. एज वी नो इन दिस डायग्राम दैट फर्स्ट अ डेटा इज कन्वर्टेड इनटू इंफॉर्मेशन. After that, the information is converted into knowledge, and after that, the knowledge is converted into action. हमारे डेटाबेस का पर्पस होता है कि वो इन चार फंक्शंस को बहुत ही अच्छे तरीके से प्रोसेस में लाए. जैसे कि हम पहले अपने डेटा को इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हैं, इन्फॉर्मेशन से ही हमारे नॉलेज बनती है और उस नॉलेज के अकॉर्डिंग ही हम अपने एक्शंस को फॉलो करते हैं. मोर अबाउट डेटाबेस डेफिनेशन. Quite simply, it is an organized collection of data. जैसे हम जानते हैं कि जो डेटाबेस है वो आपका सिंपली ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन ऑफ डेटा होता है. अ डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम DBMS सच एज एक्सेस, फाइल मेकर, लोटस नोट्स, ओरेकल और SQL सर्वर विच प्रोवाइड्स यू विद द सॉफ्टवेयर टूल यू नीड टू ऑर्गेनाइज द डेटा इन अ फ्लेक्सीबल मैनर. जो DBMS होते हैं जैसे कि एक्सेस, फाइल मेकर, लोटस नोट्स, ओरेकल, SQL सर्वर, ये सब आपको प्रोवाइड करते हैं सॉफ्टवेयर टूल्स जो आप किसी भी डेटा को ऑर्गेनाइज करने के लिए हमारे यूज में आते हैं. इट इंक्लूड्स टूल टू ऐड, मॉडिफाई और डिलीट डेटा फ्रॉम द डेटाबेस, आस्क क्वेश्चंस और क्वेरीज. इसमें हमारे कुछ टूल्स आते हैं जिसमें हम ऐड कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, अपनी डेटाबेस की एंट्रीज को डिलीट कर सकते हैं और क्वेरीज को मैनेज कर सकते हैं. अबाउट द डेटा स्टोर्ड इन द डेटाबेस and produce reports summarizing selected contents. Application server provides program communication, that is between client software and the database server or database. Application server हमें provide करता है program का communication के लिए, जैसे कि हमारे client software और हमारे डेटाबेस सर्वर या उनके डेटाबेस के बीच में. एप्लीकेशन सर्वर ऑल्सो प्रोवाइड्स कम्युनिकेशन अक्रॉस मल्टीपल कंप्यूटर्स, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस एंड डेटा रिप्रेजेंटेशन. एप्लीकेशन सर्वर हमें और भी कम्युनिकेशन प्रोवाइड करता है डिफरेंट डिफरेंट मल्टीपल कंप्यूटर्स में, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में और कुछ डेटा रिप्रेजेंटेशन में. Some additional setup is usually needed to access the remote objects, but once the setup is complete, the location of the objects becomes relatively transparent to the programmer. हमें कुछ सेटअप चाहिए होता है किसी भी रिमोट ऑब्जेक्ट्स के लिए, फर्स्ट क्रिएट करने के लिए. जैसे ही हमारा कोई सेटअप कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद हम लोकेट करते हैं उसके ऑब्जेक्ट्स को और ये सारा प्रोसेस हमारे प्रोग्रामर के लिए ट्रांसपेरेंट बन जाता है. Now, through programming becomes transparent, the support that middleware provides for distributed processing can be complex and difficult. जैसे ही हमारा transparent हो जाता है सारा programming, तो क्या होता है कि middleware provides जो हमें कर रहे होते हैं distributed processing के लिए, वो और भी complex हो जाते हैं और difficult हो जाते हैं. There may be differences in data representations, byte orders, floating point standards and parameter passing conventions. हमारे बहुत सारे differences बन जाते हैं data representation में, byte orders में. Most middleware solutions provide services to solve many of these problems. जो हमारी basically जो हमारी mostly middleware solutions होते हैं, वो provide करते हैं हमारी services को ताकि हम solve कर पाएं अपनी इन सारी problems को. These services include marshalling, which converts differences between data formats and provides consistent protocols for parameter passing between different programming languages. Directory and naming services are provided to locate on computers connected to the network.
जो हमारे डायरेक्टरी और नेमिंग सर्विसेज होती है वो हमें प्रोवाइड करते हैं ताकि हमारे कंप्यूटर से हम नेटवर्क को कनेक्ट कर पाएं। लाइफ साइकिल मैनेजमेंट एंड लोड बैलेंसिंग फंक्शंस आर ऑफन अवेलेबल टू इंश्योर दैट द रिमोट प्रोग्राम्स आर इन मेमोरी व्हेन नीडेड एंड दैट द प्रोग्राम्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड एफिशिएंटली बिटवीन कंप्यूटर्स। क्वेरी डेटाबेस और एक्सटर्नल सिस्टम टू गेट डेटा, मर्ज द डेटा विद द टेम्पलेट HTML और XML। जो हमारे लाइफ साइकिल मैनेजमेंट और लोड बैलेंसिंग फंक्शंस होते हैं हम उसको अवेलेबल करा पाते हैं ताकि वो इंश्योर कर पाए रिमोट प्रोग्राम्स को कि वो मेमोरी में है और जब भी हमें नीड हो उसकी तो उसके अकॉर्डिंग हम उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकें एफिशिएंटली बिटवीन वेरियस कंप्यूटर्स। लिमिटेशंस ऑफ एप्लीकेशन सर्वर, एज वी नो देर आर सो मैनी लिमिटेशंस एज वेल। First one is long-term commitment. For applications and we have to give a long-term commitment. मतलब कि हमें एक लंबे समय तक commit करना पड़ता है किसी भी particular process के लिए। Second thing, the enterprise architecture requires new middleware programming models. जो हमारा enterprise का architecture होता है उसके लिए हमें एक नया middleware programming model चाहिए होता है और कुछ administrative tools भी। A new way of looking at software development. हम एक नए तरीके से अपने सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट को देख पाते हैं। OOP requires an even higher level of abstraction. जैसे मैं पता है कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है हमें उसके लिए भी हायर लेवल ऑफ एब्स्ट्रैक्शन चाहिए होता है। तो ये हमारी कुछ लिमिटेशंस हैं एप्लीकेशन सर्वर की। दीज आर द क्वेश्चंस यू हैव टू डू इट बाय योरसेल्फ। थैंक यू।